घना हरा जंगल था, जहां सूरज की किरणें पत्तों के बीच से छनकर नीचे आती थीं। वहीं रहता था मिट्ठू, एक हरा भरा चहकता तोता। मिट्ठू हर सुबह पेड़ों की डालियों पर उड़ता, मीठे स्वर में गाता, चूं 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 चूं, कितना प्यारा है ये जंगल। उसी जंगल के गहरे हिस्से में रहता था का, एक लंबा काला नाग। वह ज्यादातर अकेला रहता और उसे देखकर बाकी जानवर डर जाते। एक दिन दोपहर में जब मिट्ठू नदी के किनारे पानी पीने गया, उसने अचानक देखा कि झाड़ियों में कुछ हिला। मिट्ठू डरकर बोला, अरे बाप रे, कहीं ये बाघ तो नहीं। तभी झाड़ियों से निकलकर का सामने आया। उसकी चमकती आंखें देखकर मिट्ठू सहम गया। का ने धीमी आवाज में कहा, डर मत छोटे, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा। मिट्ठू हैरान था कि ये नाग उससे इतनी नरमी से बात कर रहा है। धीरे धीरे दोनों में बात होने लगी, लेकिन अभी मिट्ठू पूरी तरह। कुछ दिन बाद जंगल में आंधी और बारिश आई। मिट्ठू अपने पेड़ पर भीग रहा था, तभी उसकी डाल टूट गई और वह कीचड़ में गिर पड़ा। तभी का आया और बोला, मिट्ठू चिंता मत करो, मैं मदद करता हूं। उसने अपनी लंबी पूंछ से मिट्ठू को धीरे धीरे उठाया और पास की सुरक्षित झाड़ी में रख दिया। मिट्ठू ने महसूस किया कि का बुरा नहीं है। उसने कहा, तुम्हारा शुक्रिया का, आज से तुम मेरे दोस्त हो। उस दिन से दोनों की दोस्ती की। जंगल के बाकी जानवर यह देखकर हैरान थे कि एक तोता और नाग दोस्त बन गए हैं। बंदर बोले, ये तो पागलपन है, नाग तो खतरनाक होता है। हिरण ने कहा, देखना, एक दिन नाग इसे खा जाएगा। लेकिन कां और मिट्ठू को इन बातों की परवाह। रोज साथ खेलते, मिट्ठू उसे पेड़ों की कहानियां सुनाता और कां उसे जमीन की सुरंगों के बारे में बताता। धीरे धीरे बाकी जानवरों को भी लगा कि कां इतना डरावना नहीं। एक दिन जंगल में शिकारी आए। उन्होंने जाल बिछाया ताकि वे तोतों और खरगोशों को पकड़ सकें। मिट्ठू उस जाल में फंस गया और जोर जोर से चिल्लाने लगा, बचाओ, कोई तो बचाओ। कां ने आवाज सुनी और तेजी से वहां पहुंचा। उसने देखा कि शिकारी पास ही छिपे हैं। कां ने अपनी फुफकार से उन्हें डराया और उनके पैरों पर वार किया। शिकारी डरकर भाग गए और मिट्ठू आजाद। अब पूरा जंगल देख चुका था कि नाग और तोते की दोस्ती सच्ची है। बंदर ने कहा, हम गलत थे, सच्ची दोस्ती डर और शक से बड़ी होती है। हिरण ने भी सिर हिलाया। मिट्ठू ने कां से कहा, तुम सिर्फ मेरे नहीं, अब पूरे जंगल के हीरो हो। कां मुस्कुराया और बोला, दोस्त के लिए जान भी कुर्बान है।